मेरे प्यारे बंधु, मुझे जानने वाले, मुझे सुनने वाले, आज मैं गुरु जी के चरणों में 2 शब्द समर्पित कर रहा हूँ। तो गुरु जी के चरणों में आज का मेरा सॉन्ग है और गुरु जी के चरणों में समर्पित करता हूँ ये शब्द, 2 शब्द। गुरुवर तेरे चरणों की, गुरुवर तेरे चरणों की, गर धूल जो मिल जाए, सच कहता हूँ गुरुवर, तकदीर बदल जाए, सच कहता हूँ गुरुवर। ये मन बड़ा चंचल है, कैसे तेरा ध्यान धरूं। ये मन बड़ा चंचल है, कैसे तेरा ध्यान धरूं। जितना इसे समझाऊं, जितना इसे समझाऊं, उतना ही मचल जाए गुरुवर तेरे चरणों की, तकदीर बदल जाए गुरुवर तेरे चरणों की। सुनता हूँ तेरी रहमत दिन रात बरसती है, सुनता हूँ तेरी रहमत दिन रात बरसती है। एक बूंद जो मिल जाए, एक बूंद जो मिल जाए, तकदीर बदल जाए गुरुवर तेरे चरणों की। गर धूल जो मिल जाए गुरुवर तेरे चरणों की, नजरों से गिराना ना चाहे जितनी सजा देना, नजरों से गिराना ना चाहे जितनी सजा देना। नजरों से जो गिर जाए, नजरों से जो गिर जाए, मुश्किल है संभल पाए गुरुवर तेरे चरणों की। गर धूल जो मिल जाए गुरुवर तेरे चरणों की, गुरुवर तेरे चरणों की। गर धूल जो मिल जाए गुरुवर तेरे चरणों की। धन्यवाद।